सो फाइनली ऑफिस पहुंच चुका हूँ। हालत देखो, अभी मैं इसमें से निकला, ऐसा था कुछ। Alright, so hi everyone, this is your host Pratik Verma signing in. Welcome back to the channel. So सुबह हो चुकी है, सांस का टून में जंग छिड़ चुकी है, तो अभी तैयारी करते हैं लड़ने जाने की। बाकी जैकेट मैंने पहन लिया है, नीचे स्नो पैंट पहन ली है, और ये स्नो पैंट मतलब जुगाड़ू है अपनी डीकैथलॉन वाली, इंडिया से जो लेके आया था मैं। बाकी अभी शूज़ पहनेंगे, वो भी डीकैथलॉन वाले, ये मैं इंडिया से लाया था क्योंकि बाहर बहुत स्नो है। सॉल भी ले लेते हैं और ग्लव्स मेरे गाड़ी में पड़े हैं। -35 के लिए रेडी है, और ये अपने ग्लव्स। स्टार्ट ही घर में से ही हुआ। એ એક લેયર જે થાય ને પ્રતિક તે કરી નાખો, બસ એને છોડી દો. તમારી જગ્યા બનાવો ખાલી જવાની, વધારે કંઈ નહીં કરો. તમારી જગ્યા બનાવો ખાલી જવાની, વધારે કંઈ નહીં કરો. देखो गाइस कितना स्नो है. तो ये देखो हालत, अभी इतनी लेयर हो गई है। अब ये मैंने इतना क्लीन किया, और यहाँ पे ये हालत है, मतलब ये अंदर सॉल जा भी नहीं है। तो ये हालत है अभी। मॉर्निंग। तो इतना निकाला, मुझे इस साइड निकालना है क्योंकि गाड़ी मेरी इस साइड पे। तो ये इतनी सारी स्नो मैंने हटाई है। अभी तो गाड़ी निकले उतना ही रास्ता हमने बनाया, बाकी इस साइड भी इतनी स्नो है, ये पूरी, और इस साइड भी, बाकी पीछे भी यही हाल है। अभी गाड़ी निकले उतनी स्नो क्लीन की है, बाकी ये पूरा शाम को करना पड़ेगा। मेरी भी हालत ख़राब है और
सास्काटून की भी हालत खराब है और बाहर ये हाल है, इतनी स्नो है यहाँ पे कि क्या ही बताएं। मतलब हालत बहुत ज़्यादा खराब है। तो फाइनली ऑफिस पहुंच चुका हूँ। हालत देखो, अभी मैं इसमें से निकला, ऐसा था कुछ। ऑफिस के बाहर भी ऐसी ही हालत है। तो अभी मिलते हैं शाम को। 8 hours later. ऑलराइट, सो शाम को घर पे आ चुके हैं हम लोग। खाना पीना भी खा लिया है और अभी जितना बाकी था मैंने सुबह दिखाया था वही सब क्लीन करने जा रहे हैं अभी, क्योंकि ऑलमोस्ट सबने कर दिया है। हम लोगों को इतना टाइम मिला नहीं था, सुबह में जल्दी जल्दी निकल गया था। वैसे अभी मुझे पता चला कि लोग आराम से ही आते हैं ऐसे टॉम में, तो हम भी अगर नेक्स्ट टाइम ऐसा कुछ हुआ तो आराम से सब कुछ करके निकलेंगे। तो अभी बहुत कुछ बच गया है हमारा, उसको निकाल देते क्योंकि अभी फ्लफी स्नो है तो हट जाएगी, क्योंकि फिर बाद में दिक्कत होती है वो सब निकालने में। जितना निकाल पाए निकाल देते हैं सब, अपना सब सामान लेके चलते हैं बाहर। ओके उगल, व्हाट्स द टेम्परेचर आउटसाइड? Currently in Saskatoon, it's minus 29 degrees. Due to current wind conditions, it feels like it's minus 41. तो -41 में चलते हैं बाहर स्नो क्लीन करने। सुबह में मैंने ये जाने का रास्ता बनाया था, लेकिन अभी जितना हो सके पूरा क्लीन करने की कोशिश करते हैं। और ये हमारी डस्टबिन देखो कहाँ पे फंसी हुई है और क्या हालत। अभी मैं यहाँ से गाड़ी लेके आया, डस्टबिन को खींच लेते हैं। इन्हें और
तो ये हमने पूरा क्लीन कर दिया, तो अभी कुछ ऐसा हो गया है। ये पूरा क्लीन कर दिया, डस्टबिन भी हमने यहाँ पे रख दिया अपनी जगह पे। बाकी अभी ऐसा लग रहा है बाहर सबके यहाँ पे सेम सिचुएशन है। ये अच्छे से क्लीन हो गया, मतलब गाड़ी अब लेके बाहर निकल सकते हैं। ऑलराइट, सो काम खत्म हो चुका है। सो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। दिस इज योर प्रतीक परमार साइनिंग ऑफ। खुश रहे, आबाद रहे, हंसते रहे, हंसाते रहे और मेरे इस चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करते रहे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।